साहित्य आज तक लखनऊ में हम मौजूद हैं। एक से बढ़कर एक टैलेंट मिल रहा है। विवेक शर्मा ये बच्चा हमें मिला, रायबरेली से आप आए। साहित्य आज तक में शामिल होने के लिए 70 से ज्यादा आवाजें निकालते हैं। फटाफट निकालिए कौन कौन सी, और इनकी लिस्ट हमारे पास है, फिर हम पूछेंगे आप। तोता, चूहा, बिल्ली, मोर, बुलेट, मोटरबोट, एम्बुलेंस। ऊंट की आवाज सुनी है कभी आपने? ऊंट, खरगोश, शिनचैन। हेलो दोस्तों, मेरा नाम चिमचैन है। आप लोग मेरे साथ खेलो। बच्चा कैसे रोता है?